प्रिय मित्रों, मैं आपको एक खांसी का फॉर्मूला बताना चाहता हूँ। ध्यान से सुने और इसका लाभ उठाएं। अतः मुलेठी और कत्था और गोंद बबूल, ये तीनों चीज़ें ले लें कम मात्रा में, 5-5 ग्राम 10-10 ग्राम जैसे आपकी इच्छा करें ले लें और उनको जो है लेकर कूट पीस लें। कूट पीस कर कपड़छन कर लें, अदरक के रस में भिगो दें और 2-3 घंटे बाद चने के बराबर इनकी गोलियां बना लें और उन गोलियों को सुबह शाम